इस क्रम में दूसरे जो महा कवी हैं वे च्छायवाद के हैं वह नाम मुझे तो कभी भी अच्छा नहीं लगा श्याद पंतजी के कवीठा है च्छाया नामक कौन तूम परिहत वसना म्लान वना भूभतिता सी उच्छाया कवीठा की जंच चे भी ती उसमें मजाख मजाख में किसी ने एक नाम को ही इस कवीठा के को नाम ही च्छाया बात कर दिया क्योंकि सबसे ज़्यादा नवीन, सबसे ज़्यादा नए पंतजी लगे थे उस वक्ते। मैं जैशंक प्रसाद से आरंब करूंगा। उनका जो संकलन मुझे सर्वोतकर्ष्ट लगता है। जो वे प्रमोक्त है। एक लिरिकल पोईड जैसे कहते हैं। उनका सबसे अच्छा संकलन ऐसी कविताओं का लहर है। जो संयोग वश पहली उनके किताब थी जो मैंने पढ़ी एक तरह से मुझे लगता है, जैसे ब्रसाद मेरी इस तरह का सम्मंध मेरा इस संग्रह के साथ है। पहली कविता है, इन कविताओं पर कोई शीर्शक नहीं दिया हुआ है। पहली कविता इस लहर संग्रह की। निज अलकों के अंदकार में तुम कैसे छिप आओगे, इतना सजक कुतु हल, ठेहरो, यह न कभी बन पाओगे, आह चूमलू जिन चरणों को, चाप चाप कर उने नहीं, दुख दो इतना, अरे अरुणिमा उशा सी वह उधर बही, वसुधा चरण चिन सी बनकर यही पड़ी रह जाएगी, प्राची रज कुंकुं ले चाहे अपना भाल सजावेगी, देख न लू, इतनी ही तु है इच्छा, लो, सिर जुका हुआ, कूमल कि रन उंगलियों से ढख दोगे, यह दृग खुला हुआ, फिर कह दोगे, पहचानो तु मैं हूँ कौन, बताओ तो, किन त उन्ही अधरों से पहले उसकी हसी दबाओ, तो, सिहर भरे निशितिल मृदुल, अंचल को अधरों से पकड़ो, बेला बीत चली है चंचल, बाहु लता से आजकड़ो, तुम हो कौन, और मैं क्या हूँ, इसमें क्या है धरा, सुनो, मानस जलधी रहे, चिर चुम्बित, मेर देक्षितिज उधार बनो, दूसरी कविता है, इस कविता की कहानी है, उनके मित्र, दोनों साथ तहलने जाते थी रोज, प्रेमचंदे, तो प्रेमचंद हंस के संपातिक थे उस वक्त का सबसे प्रतिष्ठित साहितिक पत्रिका, तो उन्होंने हंस का आत्म कथा विशे शा निकाला, और प्रसाद जी से कहा कि आप भी दीजी इसमें कुछ, तो प्रसाद जी ने ये कविता भेज दी, तो ये बड़े मजे की बात है, मैं कुछ नहीं लिख सकता, इस तुमारे इस विशे पर, एक देखो, एक कविता है, देखना इसको, मतुक गुन गुना कर कह जात कितनी आज घनी, इस गंबीर अनंत नील इमा में, असंख जीवन इतिहास, ये लोग करते ही रहते हैं, अपना व्यंग्यमलन उपहास, तब भी कहते हो, कह डालू दुर बलता अपनी बीती, तुम सुनकर सुख पाओगे, देखोगे यह गागर रीती, किन्तु कहीं ऐसा नह वो कि तुम ही खाली करने वाले, अपने को समझो मेरा रस ले, अपनी भरने वाले, ये विडब मना, अरी सरलते तेरी हसी उडाओं मैं, भूले अपनी या प्रवंचना औरों की दिखलाओं मैं, उजवल गाथा कैसे गाओं, मधुर चादनी रातों की, अरे खिल खिला कर हस होने वाली उन बातों की, मिला कहाव सुख, जिसका मैं स्वपन देख कर जाग गया, आलिंगन में आते आते मुस्क्या कर जो भाग गया, जिसके अरुन कपोलों की मतवाली सुंदर चाया मैं, अनुरागिनी उशा लेती थी निज सुहाग मधुमाया मैं, उसकी स्मिती सीवन को उधेड कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की, छोटे से जीवन की, कैसे बड़ी कथा हैं आज कहूं, कि आया अच्छा नहीं कि औरो की सुनता, मैं मौन रहूं, सुनकर क्या तुम भला करोगे, मेरी भूली आत्म कथा, अभी समय भी नहीं, ठकी सुई है मेरी मौन व्य था, यह तीसरी कविता है, जो अपेक्षा करत काफी सुनी गई है, लोगों को याद है यह, सबसे जादा उध्रत कविताओं में से एक है यह, ले चल वहां भुलावा देकर, मेरे नाविक धीरे धीरे, जिस निर्जन में सागर लहरी, अंबर के कानों में गहरी, निश्चल प्रेम कथा कहती हो, तज कूलाहल की अवनी रे, ले चल वहां भुलावा देकर, जहां साज सी जीवन छाया, धीले अपनी कोमल काया, नील नयन से ढुलकाती हो, ताराओं की पात घनी रे, ले चल वहां जिस गंभीर मदुर छाया में, विश्व चित्र पट चल माया में, विभुता विभुसी पड़े दिखाई, दुख सुक वाली सत्य बनी रे, श्रम विश्राम क्षितिज बेला से, जहां स्रजन करते मेला से, अमर जागरन उशा नयन से, विखराती हो, ज्योत घनी रे, ले चल वहां भुलावा देकर, मेरे नाविक धीरे, धीरे, तीसरी कविता है, बीती विभावरी जागरी, अंबर पन घट में डुवो रही, तारा घट उशा नागरी, खग कुल, कुल कुल सा बोल रहा, किसले का अंचल डोल रहा, लो यह लतिका भी भर लाई, मधु मुकुल नवल रस गागरी, बीती विभावरी जागरी, अधरों में राग अमंद पिये, अलकों में मले अजबंद किये, तु अब तक सोई है आली, आखों में भरे विभावरी जागरी, चोथी कविता है, ओरी मानस की गहराई, तु सुप्त, शांत, कितनी शीतल, निर्वात, मेग, जयो, पूरित, जल, नव मुकुर, नील, मनी, फलक, अमल, ओ पार, दर्शिता, चिर्चन, चल, यह विश्व बना है, परच्छाई, ओरी मानस की गहराई, तेरा विशाद द्रव तरल तरल, मुर्चित न रहे जो, पीए गरल, सुक लहर उठारी सरल सरल, लगु लगु सुन्दर, सुन्दर अविरल, तु हस जीवन की सुघराई, ओरी मानस की गहराई, हस जिल्मिल होले तारागन, हस खिले कुंज में सकल सुमन, हस बिखरे मधु मरंद के कन, बनकर संस्रित के नवश्रम कन, सब कह देव राका आई, ओरी मानस की गहराई, हसले भाय शोक प्रेम याराण, हसले काला पट ओड मराण, हसले जीवन के लगु लगु ख्षण, देकर निज चुमन के मधु कन, नाविक अतीत की उतराई, ओरी मानस की गहराई, अंतिम कविता, जो मैं प्रस्तुत करना चाहता हूं, वह इन कविताओं से थोड़ी भिन्न है, एतिहासे कि इसकी विशाई वस्तु है, थोड़ी लंबी है, पेशोला की प्रतिध्वनी, पेशोला की प्रतिध्वनी, अरुन कारुन बेंब, वह निर धोम भास्मराहित प्रवर्तनों से, श्रमित नमित सा, पश्चिम के व्योम में है आज निरवलंब सा, आहुतियां विश्व की अजस्र ले लुटाता रहा, सतत सहस्र कर माला से, तेज ओज बल जो, वदान्यता कदंब सा, पेशोला की उर्मियां है शाम्त, घनी चाया में, तट तरु हैं चि चिल्प से विशाद के, दगध अवसाद से, दूसर जलद खंड बटक पड़े हों जो, विजन जैसे अनंत में, कालिमा भिखरती है संध्या के कलंक सी, दुन्दु भी मिर्दंग तूर्य शांत स्तब्ध मौन हैं, फिर भी पुकार सी है गूज रही व्योम में, कौन लेग नहीं, दुरबलता इस अस्थि मांस की, ठोक कर लोहे से, परक कर वजर से, प्रलयोल का खंड के निकश पर कस कर, चून अस्थि पुंज सा, हसेगा टहास कौन, साजना पिशाचों की, विखर चूर चूर होके, धूली सी उड़ेगी किस दृप्त पूतकार से, कौन लेगा भारिय, जीवित है कौन, सांस चलती है किसकी, कहता है कौन, उची च्छाती कर, मैं हूँ, मैं हूँ मेवाण में, अरावली शंग सा समनत सिर किसका, बोलो कोई बोलो, अरे क्या तुम सब मृत हो, आह इस खेवा की, कौन थामता है पतवार, ऐसे अंधर में, अंधकार पारा गहन नियति सा, उमण रहा है, जो तिरेखा ही इन खुब्द हो, खीच ले चला है, काल धीवर अनंत में, सांस सफरी सी अठकी है किसी आशा में, जो अंतिम से, आह इस खेवा की, कौन थामता है पतवार, ऐसे अंधर में, अंधकार पारावार, गहन नियति सा, उमण रहा है जो तिरेखा ही इन खुब्द हो, खीच ले चला है, काल धीवर अनंत में, सांस सफरी सी अठकी है किसी आशा में, आज भी पिशोला के तरल जल मंडलों में, वही शब्द घूमता सा गूजता विकल है, किन्तु अध्वनि कहा है, गौरव की काया पड़ी माया है प्रताप क वही मेवाड किन्तु आज प्रतिद्वनि कहा है, वही मेवाड किन्तु आज प्रतिद्वनि कहा है, अब हम कामाईने, का जो प्रथम सर्ग है, चिन्ता, सर्ग उसका पाठ करते हैं, हिमगिर के उत्तुंग शिकर पर, बैठ शिला की शीतल चाह, एक पुरुष भीगे नेनों से, देख रहा था प्रलय प्रवा, नीचे जल था, उपर हिम था, एक तरल था, एक सगन, एक तत्व की ही प्रधान था, कहो उसे जड या चेतन, दूर दूर तक विश्त्रत थाहिम, स्तब्ध उसी के हदय समान, नीरवता सी शिला चरण से, टकराता फिरता पवमान, तरुन तपस्वी सावह बेठा, साधन करता सुरश मशान, नीचे प्रलय सिंदु लहरों का होता था सकरुन अवसान, उसी तपस्वी से लंबे थे, देवदार दो चार खड़े, हुए हिम धवल, जैसे पत्थर, बनकर ठिठुरे रहे अडे, अवयव की द्रमान स्पेशियां, उर्ज स्वित्था वीज अपार, स्फीत शिराएं स्वस्त्रक्त का होता था जिन में संचार, जिन्ता कादर वधन हो रहा, पौरुष जिसमें ओत अप्रोध, उधर उपेक्षामय यवन का बेहता भीतर मदुमय स्रोध, मधी महावट से नौका थी, सूखे में अपड़ी रही, उतर चला था वह जल प्लावन, और निकलने लगी मही, निकल रही थी मर्मवेदना, करुणा विकल कहानी सी, वहाँ अकेली प्रकृत सुन रही, हस्ती सी, पहचानी सी, ओ चिंता की पहली रेखा, अरी विश्ववन की व्याली, ज्वाला मुखी स्पोट के भीष्ण प्रसम कमपसी मतवाली, हे अभाव की चबलबाली के, री ललाट की खल लेखा, हरी भरी सी दोड धूप, ओ जलमाया की चल रेखा, इस ग्रह कक्षा की हल चल री, तरल गरल की लगु लहरी, जरा अमर जीवन की और न कुछ सुनने वाली बहरी, अरी व्याधि की सूत्रधारिनी, अरी आधि मद मै अभिशाप, हदय गगन में धूम के तुसी, पुर निश्ष्ट में सुन्दर पाप, मनन करावेगी तु कितना उस निश्चिन्त जाति का जीव अमर मरेगा क्या, तु कितनी गहरी डाल रही है नीव, आह गिरेगी इश्दै लह लहे, खेतों पर करका घंसी, छिपी रहेगी अंतर तम में सब के तु निगूड धनसी, बुद्ध मनीशा मति आशा चिन्ता तेरे हैं कितने नाम, अरी पाप है तु जा चल जा, यहां नहीं कुछ तेरा काम, विस्मृति आ, अवसाद घेर ले, नीरवते बस चुप कर दे, चेतनता चल जा, जड़ता से, आज शून निमेरा भर दे, चिन्ता करता हूँ मैं, जितनी उस अतीत की, उस सुक्की, उतनी ही अनंत में बनती जाती रेखाएं दुख की, आह सर्ग के अग्रदूद, तुम असफल हुए, विलीन हुए, भक्षक या रक्षक जो समझो, केवल अपने मीन हुए, अरी आधियो, ओ बिजली की दिवारात्र तेरा नर्तन, उसी वासना की उपासना वह तेरा प्रत्याबर्तन, मनी दीपो के अंदकार में, अरे निराशा पून भविश्य, देव दंब के महा मेध में, सब कुछ ही बन गया हविश्य, अरे अमर्ता के चमकीले पुतलो, तेरे वेजय नाद, काप रहे हैं, आज प्रतिध्वनी बन करमानो दीन विशाद, प्रकृति रही दुर्जे पराजत, हम सब थे भूले मद में, भोले थे हाँ, तिरते के वल, सब विलासिता के नद में, वे सब दूबे, दूबा उनका विभव बन गया पारावार, उमण रही है देव सुकों पर दुख जलती का नाद अपार, वे सब दूबे, दूबा उनका विभव, बन गया पारावार, उमण रहा है देव सुकों पर दुख जलती का नाद अपार, हुआ उनमत विलास हुआ क्या, स्वपन रहा या चलना थी, देव सुष्ट की सुक विभावरी ताराओं की कलना थी, चलते थे सुर्भित अंचल से जीवन के मदमय निश्वास, कुला हल में मुखरित होता देव जाती का सुख विश्वास, सुख केवल सुख का यह संग्र है, सुख केवल सुख का यह संग्र, केंद्री भूत हुआ इतना, छाया पथ में नव तुशार का सगन मिला न होता जितना सब कुछ थे स्वायत, सब कुछ थे स्वायत विश्व के बल वैभव आनंद अपार, उद्वेलित लहरों सा होता, उस सम्रद्धि का सुख संचार कीर्थी, दीर्थी, शोभा, थी, नच्थी, अरुण किरन सी चारों ओर, सब्ति सिंदु के तरलकनों में, दुरुम दल में आनंद विभोर, शक्ति रही, हाँ शक्ति, प्रकृति थी, पदतल में विनम्र विश्रांत, कमती धरने उन्चर्णों से होकर प्रति दिन ही आक्रां स्वयम देव थे हम सब, तो फिर क्यों न विश्रिंखल होती स्रिष्टी, अरे अचानक हुई इसी से कड़ी आपदाउं की व्रिष्टी, गया सभी कुछ गया, मदुर्तम सुर्वालाउं का स्रिंगार, उशा जोचना सा यवन स्मित, मदुप सद्र्ष निश्चिंत विहार. भरी वासना सरिता काव, कैसा था मदमत्त प्रवाह, प्रड़ जलदी में संगम जिसका देख हिदय था उठा कराह, चिरक शोर्वय, नित्य विलासी, सुर्वित जिस्चे रहा दिगंत, आज तिरोहित हुआ कहाव, मदुसे पून अनंत वसंत, कुसमित कुंजो मेवे पुल कित प्रेमा लिंगन हुए विलीन, मौन हुई है मूर्चित ताने और न सुन पड़ती अब बीन, अब न कपोलों पर छाया सी, पड़ती मुख की सुर्वित भाप, भुज मूलों में शितिल वसन की व्यस्त न होती है अब माप, कंकन क्वनित रनित नूपूर थे, कंकन क्वनित रनित नूपूर थे, हिलते थे छाती पर हार, मुखरित था कल्रव, गीतों में स्वरलय का होता अभिसार, सौरव से दिगंत पूरित था, अंतरिक्ष आलोक अधीर, सब में एक अचेतन गति थी, जिससे पिछडा रहे समीर, वा अनंग पीडा अनुभव सा, अंग भंगियों का नर्तन, मदुकर के मरंद उत्सव सा, मदिर भाव से आवर्तन, सुरा सुरभिमय, वदन अरुणवे, नैन भरे आलस अनुराग, कल कपोल था जहां बिछलता, कल्प विक्ष का पीत पराग, विकल वासना के प्रतनिदिवे, सब मुर्जाए चले गए, आह जले अपनी ज्वाला से, फिर वे जल में गले गए, अरी उपेक्षा अरी अमर्ते, अरी उपेक्षा भरी अमर्ते, री अत्रिप्त, निर्बाध विलास, विधा रहित अभलक नेनों की, भूक भरी दर्शन की प्यास, विछुडे तेरे सब आलिंगन, पुलक स्पर्ष का पता नहीं, मदुमय चुंबन कातर ताएं, आजन मुख को सता रहीं, रत्न सौध के वातायन, जिन में आता मधुमदिर समीर, टकराती होगी अब उनमें तिमिंगलों की भीड अधीर, देव कामिनी की नईनों से, जहां नील नलिनों के स्रिष्टी होती थी, अब वहां हो रही प्रलय कारणी भीष्ण विर्ष्टी, वे अमलान कुसम सुर्भित मन रचित मनोहर मालाएं, बनी श्रंखला जकडी जिन में विलासिनी सुरबालाएं, देव यजन के पशुयघ्यों की वह पूणा हुती की ज्वाला, जलनिधी में वन जलती कैसे, आज लहरीयों की माला, उनको देख कौन रोयायूं, अन्तरिक्ष में बैठ अधीर, व्यस्त बरसने लगा अ श्रुमई, Illini, उनको देख कौन रोयायूं, अन्तरिक्ष में दीर, व्यस्त बरस ने लगा शुमय प्राले हलाल नीर, हाहा कार हुआ कंदन में, कटिन कुलिष होते थे चूर, हुए दिगंत बधिर, भीषन रव, बार बार होता था क्रूर, दिखदावों से धूम उठे, या जल्धर उठे क्षितिश तटके, सगन गगर में भीम प्रकंपन जन्जा के चलते जटके, अंदकार में मलिन मित्र की धुदली आभा लीन हुई, वरुण व्यस्त थे, घनी कालिमा, स्तर स्तर जमती पीन हुई, पंच भूत का भैरव मिष्ण, शंपाओं के शकल निपात, उल्का लेकर अमर शक्तियां, खोज रहीं जों, खोया प्रात, बार बार उस भीषण रवसे, कबती धरती देख विशेश, मानो नील व्योम उतरा हो, आलिंगन के हेत वशेश, उधर गरजती सिंदु लहरियां, कुटिल काल के जालों सी, चली आ रहीं फेन उगलती, फन फेलाए व्यालों सी, धस्ती धरा, धदकती ज्वादा, ज्वाला मुखियों के निश्वास, और संकुचित करमशह उसके अव्यव का होता था रास, आ सर्ग के अग्रदूत, तुम असफल हुए, विलीन हुए, भक्षक या रक्षक जो समझो, केवल अपने मीन हुए, अरी आधियो, ओ बिजली की दिवारात्र तेरा नर्तन, उसी वासना की उपासना, उह तेरा प्रत्यावर्तन, मनी दीपों के अंधकार मै, अरे निराशा पून भविश्य, देव दंब के महामेध में सब कुछ ही बन गया हविश्य, अरे अमर्ता के चमकीदे पुतलो, तेरे वे जय नाद, काप रहे हैं, आज प्रतिद्वनी बन कर मानो, दीन विशाद, प्रक्रति रही दुर्जे, पराजित, हम सब थे भूले मद में, भूले हां, तिरते केवल सब विलासिता की नद में, वे सब डूबे, डूबा उनका विभव, बन गया पारावार, वे सब डूबे, डूबा उनका विभव, बन गया पारावार, उमण रहा है, देव सुखों पर दुख जल दिका नाद अपार, वा उनमत विलास हुआ क्या, करना थी, देव सिष्ट की सुख विभावरी ताराओं की करना थी, चलते थे सुर्भितन चल से, जीवन की मदमय निश्वास, कोला हल में मुकरित होता, देव जाती का सुख विश्वास, सुख, केवल सुख का वह संग्र, केंद्री भूत हुआ इतना, छाया मैं में नव तु विश्व के बल, वेभव, आनन्द भार, उद्वेलित वहरों सा होता, उस सम्रिद्धि का सुख संचाल, कीर्थी, दीप्ती, शोभा थी, नच्छ थी, अरुन किरन सी, चानों और, सब्ति सिंदु की तरलकणों में, द्रुम दल में, आनन्द विभोर, शक्ती रही, हाँ श पक्रती थी, पत्तल में विनम्र विश्रांत, कबती धर्नें उन्चर्णों से, होकर प्रति दिन ही आक्रांत, स्वयम देव थे हम सब, तो फिर क्योन विश्रंखल होती शिष्टी, अरे अचानक हुई इसी से, कडी आपदाओं की विष्टी, गया सभी कुछ गया, मधुरत स्वर्वालाओं का श्रंगार, उशा जोसना सा योवन स्मित, मदुख सदर्ष निश्चन्त विहार मरी वासना सरिता काव, कैसा था मदमत्त प्रवाह, प्रलय जलदी में संगम जिसका देखर दै था उठा कर आह, चिर किशोर वय, नित्य विलासी, सुर्वित जिससे रहा दिगंत, आज तिरोहित हुआ कहाँ, मदुसे पूण अनंत बसंत, कुसमित कुंजो में वे पुलकित, प्रेमा लिंगन हुए विलीन, मौन हुई है मूर्चित ताने और नसुन पड़ती अब बीन, अबन कपोनों पर छाया सी, पड़ती मुख की सुर्वित भाप, भुज मूलों में शितल वसन की, व्यस्त न होती है अब माप, कंकन क्वनित, रणित नोपुर थे, हिलते थे चाती पर हार, मुखरित था कल्रव कीतों में, स्वरलै का होता भिसार, स्वरव से दिगंत पूरित था, अंतरिक्ष आलोक अधीर, सब में एक अचीतन गति थी, जिस से पिछडा रहे समीर, वह अनंग पीडा अनभाव सा, अंग भंगियो का नर्तन, मदुकर के मरंद उत्सव सा मदिर भाव से आवर्तन, सुराश रभिमय वदन, अरुनवे, नैन भरे आलस अनुराग, कलक पूल था, जहाँ विचलता कल्रविक्ष का पीत पराग, विकल वासना के प्रतिनी धिवे, विकल वासना के प्रतिनी धिवे, सब मुर्जाए, चले गए, आह जले अपनी ज्वाला से, फिर वे जल में गले गए, अरी उपेक्षा भरी अमर्ते, री अत्रिप्ति, निर्बाध विलास, तुधा रहित अपलक नैनों की भूक भरी दर्शन की प्यास, पिछुडे तेरे सबालिंगन, पुलक स्पर्ष का पता नहीं, मदुमय चुम्बन कातर ताय आज न मुक को सता रहीं, रत्न सौध के वातायन, जिन में आता मदुमदिर समीर, टकराती होगी अवन में तिमंगनों की भीड अधीर, देव काविनी के नैनों से, जहां नील नलिनों के स्रिष्टी होती थी, अब वहां हो रही प्रायकारणी भीष्टन विष्टी, वे अमलान कुसं सुर्भित, मनी रचित मनोहर मालाएं, बनी शिंखना, जक्री जिन में, विलासेनी सुर्भालाएं, देव यजन के पशुयग्यों की वह पूणा हुति की ज्वाला, जल निधि में बन जलती कैसी आ लहरियों की माला, उनको देख कौन रोयायों, अंतरक्ष में बैठ अधीर, वेस्त बरसने लगा शुमय, यह प्राले हला हल नीर, हाहा कार हुआ क्रदन में, कठिन कुलिष होते थे चूर, हुए दिगंत बधिर भीषन रव, बार बार होता था क्रूर, दिख दाहों से धू उठे या जलधर उठे क्षिति तटके, सघन गगन में भीम प्रकंपन जंजा के चलते जटके, अंधकार में मलिनमित्र की दुदली आभालीन हुई, वरण व्यस्त ते घनी कालिमास्तर स्तर जमती पीन हुई, पंचभूत का भेरव मिश्ण, शंपाउं के शकल निपात, उ पुलका लेकर अमर शक्तियां खोज रहीं, जो खोया प्रात, बार बार उस भीश्ण रव से, कबती धरती देख विशेश, मानो नील व्योम उतरा हुआ लिंगन की हित वशेश, उधर गरचती सिंदु लहरिया, उडिल काल के जालों सी, चली आ रही फेन उगलती फन पहला ब्यालों सी, दस्ती धरा, धदक्ती ज्वाला, ज्वाला मुखियों के निष्वास, और संकुचित क्रमशह उसके अव्यव का होता था हरास, सबलतरंगा घातों से उस कृद्ध सिंदु के विचलित सी, व्यस्त महा कच्छप सी धर्णी, उब चूब ती विकरित सी, वढने लगा विलास वेक सा, वाति भहरव जल संगात, तरल तिमिर से प्रलह पवन का हूता लिंगन प्रतिहात, बेला ख्षांक्षां निकटा रही, क्षित च्ख्षिन फिर लीन हुआ, उदधी डुबा कर अखिल धरा को, बस मर्यादा हीन हुआ, करका क्रंदन कर्ती गिर्ती और कुचलना था सबका, पंच भूत का यह तांडव मैं, डित्य हू रहा था कपका, एक नाव थी और न उसमें डाने लगती या पतवार, तलल तरंगों में उट गिर कर बेहती पगली बारंबार, लगते प्रबल थबेडे धुदले तटका था कुछ पता नहीं, कातरता से भर कातरति निता कne Yang and Heer the Shade Ri Apple की निराशा, देख नितीपथ बनी वहीं, लहरे व्योंग चूमति उटती चपलाए असंख नचतीं, गरल जलत की घड़ी जड़ी में, बूदे निज संस्रिति नचतीं, लहरे व्योंग चूमति उटती चपलाए असंखे नचतीं, गरल जलत की खड़ी जड़ी में बूदे निज संस्रिती रच थी। चपलाए उस चल धिविश्व में स्वेम चमत्कृत होती थी। जो विराट बाड़ विज्वालाए खंड-खंड हो रोती थी। जल निधिके तलवासी जलचर विकल निकलते उत्राते हुआ विलोड़ित ग्रहत प्राड़ी कौन कहां कब सुख पाते। घने भूत हो उठे पवन फिर श्वासों की गति होती रुद्ध और चेतना थी बिलखाती दिश्टी फन होती थी। उस विराट आलोडन में ग्रह तारा बुद्बुद से लगते। प्रहर प्रलय पावस में जगमक जियोती रिंगनों से जगते। प्रहर दिवस कितने भीते। अब इसको कौन बता सकता। इनके सूचक उपकरणों का चिन न कोई पा सकता। कारा, शासन, चक्रमृत्यु का कब तक चला नस मरन रहा। महामत्य का एक चपेटा दीन पोच का मरन रहा। किन्त उसी ने लाट कराया। इस उत्तरगिरी के शिर से देवस्रिष्टी का ध्वंस अचानक श्वास लगा लेने फिर से। आज अमर्ता का जीवित हूँ। मेवह भीष्ण जरजर दंभ आह सर्ग के प्रसमक्सा अधं पात्रमै सा विष्कंभ। ओ जीवन की मरुमरी चिका। कायरता की अलस विशाद। अरे पुरातन अमत अगतिमय मोमुद जरजर अवसाद। मौन नाश विद्भन सधेरा। शून ने बना जो प्रकट अभाव। वही सत्य अरी अवर्ते तुमको यहां कहां अबठाओ। वित्य अरी चिर निद्रे तेरा अंक हिमानी सा शीतल। तू अनंत में लहर बनाती काल जल दिकी सी हल चल। मान नित्य का विशम सम अरी। अखिल स्पंदनों की तू माप तेरी ही विभूती बनती है। सिष्ट सदा होकर अभिशाब अंधकार के अठास सी। उंखरित सतत चिरंतन सत्य। चिबी सिष्ट के कणकण में तू यह सुंदर रहस्य है नित्य। जीवन तेरा क्षुद्राल्ष है। व्यक्त नील घनमाला में सवदामिनी संदिशा सुंदर क्षण भर रहा उजाला में। अवन पी रहा था शब्दों को निर्जनता की उखडी सांस। टकराती थी दीन प्रतिद्वनी बनेहिं शिलाउं के पास। धू धू करता नाच रहा था अनस्तित्व का तांडव नित्य। आकर्षन विहीन विद्युतकन बने भारवाही थे भित्य। वित्य सद्षी तल निराच ही आलिंगन पाती थी द्रिष्टी। परम्यों से भोतिक कण सी घने कुहासों की थी विरिष्टी। वाश्प बना उजडा जाता था यावः भीष्ण जल संगात। सवर चक्र में आवर्तन था प्रले निशा का होता प्रात। प्रात। सवर प्रात। स्वर्तन थावः जड़ों ख्रात। सवर्तन था रूण